हेलो गाइस, वेलकम टू केडी इलेक्ट्रॉनिक्स। तो आज मेरे पास ये है एसएस इलेक्ट्रॉनिक्स का। यहाँ पे देखिए, ये शायद केरला का है कुरियर है। बोर्ड है, पूरा पैकिंग है। 350 का बोर्ड है और काफ़ी फ्रेश है, नया जैसा बोर्ड है। तो काम किया हुआ नहीं है बोर्ड में। क्या प्रॉब्लम हो रहा है मैं देखता हूँ। अभी लगाया नहीं, मैं लगाता हूँ फिर आपको बताता हूँ। और यहाँ पे बारिश बहुत हो रही है, पूरा बारिश हो रही है समझ लो। कल परसों से, कल थोड़ा ठीक था, बाकी बारिश ही हो रही है। फिर रात को फिर चालू हो गई। तो लगाता हूँ मैं, उसके बाद बताता हूँ आपको कि इसमें क्या प्रॉब्लम रहेगा, चेक करके। तो गाइस, मैंने इसको लगा दिया है परफेक्ट, कनेक्ट कर दिया है। और इसमें जो है अभी तो फ़िलहाल प्रोटेक्ट आ रहा है, बट नो साउंड प्रोटेक्ट है शायद। बंद चाहिए। लोडिंग पे गया, ब्लूटूथ ऑन हो रहा है। इसमें प्रोटेक्ट का इशू है। अलग ही साउंड आ रहा है इसमें। देखो, प्रोटेक्ट पे गया। तो हम सबसे पहले जो है इसे ऐसी सप्लाई चेक करेंगे। जहाँ तक है ये वाला प्रोडक्ट जो स्पीकर से आर्किंग कर अगर आ रहा है, आर्किंग जैसा आ रहा है, तो ये आईसी का प्रॉब्लम रहता है। चिर या फिर स्पीकर के पीछे आर्किंग आता है, हल्का सा ऐसा चिर आवाज़ आके और फिर सडनली प्रोडक्ट में चला जाता है। तो ये आईसी का प्रॉब्लम आता है, ये वाला आईसी का। तो अब देखते रहिए, मैं आपको बताता हूँ। ये आईसी पहले चेंज करते हैं, फिर साउंड चेक करते हैं, फिर उसके बाद 16 वोल्ट आता रहेगा, परफेक्ट 16 वोल्ट आता रहेगा। लेकिन आर्किंग आके ये जो है प्रॉब्लम करता है। तो ये आईसी जो है हम सबसे पहले ये आईसी चेंज करके देखते हैं, फिर उसके आगे हम अगर साउंड आ गया तो ठीक है, फिर हम आगे करेंगे। सबसे पहला ये 5538 चेंज करते हैं। तो गाइस, मैंने ये आईसी इसमें डाल दिया है। देखिए, ये आईसी मैं डाल दिया और 16 वोल्ट भी सब पे आ गया है। सोलह वोल्ट आ रहा है सबको। साउंड चेक कर लेते हैं। देखिए, इसमें साउंड नहीं है, इसमें बेस में भी, इसमें भी साउंड है। तो गाइस, प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को, लाइक कीजिए एंड शेयर कीजिए। एंड थैंक यू सो मच गाइस।